आप यह कैमरा जीत सकते हो। बस आपको यह छोटा सा काम करना पड़ेगा, यह चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन को जरूर दबाना है, क्योंकि जब मेरे चैनल में 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं उस विजेता की घोषणा करूंगा और आप अगर लकी रहें तो आप वह विजेता भी बन जाएंगे और आपको मिलेगा यह शानदार कैमरा। तो चलो आप शुरू करते हैं इस कैमरा की अनबॉक्सिंग।